हृदय पवित्र नहीं होगा तब तक जो जो अपराध हुए हमारे सामने आते रहेंगे इस जन्म के, और पूर्व जन्म के वासना के रूप में आते रहेंगे। हमें वासना उपासना से भस्म कर देनी है। नाम जप के प्रभाव से वर्तमान की गलतियों को दूर करना है। एक बार जिसे हम जान गए कि ये गलती है, फिर हमें दोबारा नहीं करना चाहिए। और लोग क्या अपेक्षा रखते हैं इसकी कोई परवाह नहीं। लोग तो अगर जिंदगी में आपने बिल्कुल कदम सही रखे हैं और एक बार गलत हो गया तो जीवन भर वो आपको गलत ही देखेगा कि वो गलत है। अपना चाहे 100 गलती करे तो माफ है, दूसरे से एक गलती हो गई तो कभी वो माफ नहीं करता। संसार का स्वरूप ऐसा है, इसलिए हमें भगवान का भरोसा रखना।